हेलो दोस्तों, SK इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप अच्छे होंगे। दोस्तों आप अच्छे रहोगे। ये वीडियोकॉन की इकोवॉज स्टोन प्राइम के नाम से है मशीन, जो कि 6 किलो में है। इसमें जो समस्या है दोस्तों ये है कि जैसे इसमें कोई मतलब कोई कपड़े धोता है तो इसमें घटर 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 की आवाज़ आती है और सही से घूम नहीं पा रही है। जबकि उन्होंने भैया ने देखा मोटर वोटर ठीक है, जो उनके वहाँ पे देख लेते हैं इतना वे, पर दोस्तों इसमें वे समझ नहीं पाए फ़ाल्ट क्या है। अब दोस्तों जैसे हम अब आपको चला के दिखाते हैं, यहाँ बच्चे बच्चे की आवाज़ आ सकती है बैकग्राउंड में। देखिए खाली तो एक चलती है ठीक, जैसे इस पर एक दो कपड़ा या पानी गिर के चलाते हैं गटर गटर करने लगती है, फिर चलती है जैसे आप देख रहे हो। तो दोस्तों मैं अगर यहाँ पे इसका लोड चेक करूँ, जैसे मैंने ये पकड़ लिया हल्के हाथ से, देखिए ये गटर गटर अब भी कर रही है, मतलब ये लोड नहीं ले पा रही है। देखिए मैं इसको यहाँ से पकड़ता हूँ, अब देखिए इस तरह से गटर गटर कर रही है, ये देख सकते हो। ठीक है ना, मतलब ये लोड नहीं ले पा रही हमारी मशीन। इसका मतलब जाहिर सी होता है दोस्तों, या तो हमारी बेल्ट की पुली ख़राब है, या हमारी इसकी गरारी ख़राब है, या हमारे पुलिस्टर ख़राब है। वो तो दोस्तों इसे खोलने के बाद पता लगेगा हमारी मोटर की समस्या है। अब इसमें से कई सारी समस्या हो सकती हैं, इसे खोल के देखेंगे। मॉडल नंबर हमने बता दिया, वीडियोकॉन की है। बैकग्राउंड में दोस्तों आपको कोई नॉइस वगैरह आए तो उसके लिए समझ आता हूँ, क्योंकि कस्टमर के घर पे ही कर रहे हैं हम इसी को रिपेयर। इतनी बड़ी मशीन को हर कोई कस्टमर नहीं लेकर आ सकता रिपेयर। सबसे पहले प्लग को करते हैं ऑफ। अब देखते हैं खोल के इसमें क्या समस्या होगी। सबसे पहले तो इसका पुलिस्टर ही खोलेंगे। ये इसमें बीच में एकदम पेच लगा होता है, वो एंटी क्लॉकवाइज खोलना है दोस्तों, जैसे उल्टी तरफ को। क्लॉकवाइज तो हमारा दोस्तों बिड़ता है, तो एंटी क्लॉकवाइज खोलते हैं। देखिए पेच भी थोड़ा ढीला हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो इससे तो हम फ़िलहाल के लिए तो इसको हम बाहर निकालते हैं। पेच तो देखिए हमने नट जो है इसका, ये पेच हमने बाहर निकाल लिया है। ठीक है, ये इसको बीचों बीच सेंटर में होता है, पुलिस्टर को निकाल लेंगे इसे, दोनों हाथ से उठाएंगे आराम से बराबर। देखिए निकाल लिया। सबसे पहले देखेंगे इसके बीच की गरारी, तो मतलब जिसमें अब ये फंसा हुआ है गियर बॉक्स, वो फ्री तो गोल तो नहीं हो रहा। देखिए गोल नहीं है, चौखुंटा है एकदम बिल्कुल। ये भी ठीक है, ये एकदम बिल्कुल चौकोर है। ठीक है, अगर ये गोल हुआ होता तो मान लेते कि गियर बॉक्स हमारा ठीक है, उसमें वो गोल घूम रहा होगा। उसके बाद गियर बॉक्स की शाफ्ट को देखेंगे कि वो हमारे दोस्तों चौखुंटी में इधर उधर तो नहीं है, गोल तो नहीं है, ये भी ठीक है। अब इसे हम एक बार ऑन करके देखेंगे। ऑन करके से प्लास से पकड़ के देखेंगे। अगर मोटर इसे पकड़ के और हम इसे ऑन करें तो मोटर घूम कर रही है सिर्फ, तो दोस्तों ठीक है। अगर इसे पकड़ने पे दोस्तों मोटर पूरी घूम रही है, तो इसका मतलब या तो दोस्तों जो हमारी इसकी पुली चढ़ी हुई है उसकी गरारी ख़राब हो चुकी है, या हमारी मोटर की गरारी ख़राब हो चुकी है। अभी देखेंगे तो हम इसे पकड़ेंगे, इसे जैसे ये ऑफ हो जाएगी इसे प्लास से पकड़ लेंगे। ये देखिए दोस्तों मैंने प्लास से पकड़ लिए, वाइब्रेशन करने लगी, घूम मतलब चल रही है, गटर गटर की आवाज़ आ रही है। देखिए अब तो चल रही है। जैसे मैं इसे प्लास से पकड़ता हूँ तो ये वाइब्रेशन करने लगती है, मतलब चल तो रही है उस समय पर, लेकिन ऊपर की साफ नहीं घूमती है। इससे मतलब ये होता है कि इसके अंदर कोई पुर्जा घिसा हुआ है, जिसकी वजह से ये स्लिप कर रही है। तो वो देखेंगे बेल्ट ख़राब है, या हमारी गरारी ख़राब है, या हमारा दोस्तों गियर बॉक्स के अंदर की चूड़ी ख़राब है, या हमारा दोस्तों मोटर के ऊपर जो पुली लगी हुई है उसकी साफ्ट में से पेच ख़राब है। वो अभी खोलने के बाद पता लगेगा पूरा जो सॉल्यूशन है। अब सबसे पहले इसे खोलना स्टार्ट करते हैं। तो हमने इसका प्लग हटा लिया है। इस मशीन को अब हम लेटाएंगे, ये मशीन हमें लेटानी पड़ेगी। ये पहले पीछे का जो कवर है उसको खोल लेंगे, और ये मशीन को हम इसे आगे की तरफ को लेटा लेंगे, क्योंकि ये दोस्तों फॉल्ट है वॉश मशीन, मतलब वॉश वाली मोटर का। स्पिन मोटर ठीक है, तो यहाँ पे जो वॉश मशीन की जो मोटर लगी हुई है, जो जिस पे हमारी बेल्ट चढ़ी होती है, उसमें समस्या है। गियर बॉक्स पे जो बेल्ट चढ़ी होती है वो, तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं अंदर मोटर लगी हुई है। मोटर की बेल्ट तो देखने में तो हमें ठीक लगे, लेकिन अब इसे पूरी मशीन को खोल के देखेंगे क्या समस्या होगी। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक बने, काफ़ी अच्छे से समझ में आने वाली है। मशीन के चारों तरफ जितने पेच लगे होंगे वे खोल लेंगे। मशीन के बीच में अगर एक आधा पेच कंपनी ने दे रखा है तो ठीक है, वरना कोई बात नहीं, जिसमें नहीं है कोई दिक्कत नहीं है। तो इसके सभी पेच खोल लेते हैं, जितने खुलते हैं ठीक है, जो नहीं खुलेगा उसका भी तरीका बताएंगे। देखिए पीछे के सभी पेज खुल जाएंगे। मुझे ऐसा लगता है कि एक दो पेज आगे की तरफ भी इसमें है। कस्टमर इसे खोल के लाया था यार, बहुत चतुर होते हैं कस्टमर भी, मतलब अपने आप से ज़्यादा इंटेलिजेंट वो किसी को मानते नहीं है, कि अपने आप ही खुल खोल के लाते हैं। अब हम दोस्तों स्पिन मोटर के पास जो हमारा स्पिन के लिए लगा होता है, उसका भी दोस्तों एक हमारा पेच लगा होता है, नट बोल्ट, तो उसको खोल लेते हैं, जिससे कि हमारा
ऊपर का ड्रम बाहर निकल आए। इसे हम खोल लेते हैं एंटी क्लॉकवाइज। देखो वो खुल गया है, अब हम इसे फ्री कर सकते हैं। ठीक है, तो ये तो दोस्तों क्योंकि मेन चीज़ है दोस्तों, खोलने आनी चाहिए हमारे पास पूरी मशीन अच्छे से, उसके बाद ही हम अच्छे से रिपेयर करवाएंगे। बहुत से क्या करते हैं यूट्यूबर दोस्तों, बहुत सी अदर आपने वीडियो देखी वो मशीन को खोल के नहीं दिखाते, सीधा फॉल्ट दिखाते हैं। ऐसे नहीं होता है, खोलना तो बताइए भाई कौन सी मशीन को कैसे कैसे खोलने हैं। अब इसको हम दोस्तों खोलेंगे। हमने यहाँ पे इसका नट खोला, हमने ऊपर को ड्रम को खींच लिया हल्का सा, और हमने दोस्तों देखा यहाँ के पीछे का तो एरिया खुल गया, लेकिन आगे से अभी नहीं खुली है। आगे शायद इसमें 1-2 पेच लगा, इसे साइड से कर लेते हैं। रोटेट किया हमने, तो आगे देखिए दोस्तों यहाँ पर 2 पेच और लगे हुए हैं यहाँ बीच में। तो पेचकस से खोलने की कोशिश करते हैं। दोस्तों जो मैं पेच को देख पा रहा हूँ ये गल चुके हैं, मतलब ये बिल्कुल गल के ख़राब हो चुके, जंग लग चुका। तो इसका एक बहुत अच्छा सॉल्यूशन है, दोबारा पेच भी लग जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अभी बताऊँगा क्या है इसका भी। यहाँ पे देखिए दोस्तों पूरे ये जो पेच हैं जंग खा चुके हैं। अभी आपको कोशिश करते हैं हम, देखिए ट्राई करके, खुलता है तो ठीक है, ये तो दोबारा ट्राई करते हैं। देखिए नहीं खुल रहा, आपको बिल्कुल पास से दिखाता हूँ। देखिए पेच गल के बिल्कुल गोल हो गया है, अब नहीं खुलेगा ये। तो इसका बहुत सिंपल सॉल्यूशन है। इसके लिए ज़रूरत होगी हमें दोस्तों सोल्डरिंग आयरन की। सोल्डरिंग आयरन लेके हम अभी आपको दिखाते हैं, इसको हॉट करके गर्म करके इस पेच पे थोड़ी देर रखेंगे। उससे क्या होगा, पेच सीधा अंदर चला जाएगा, और जो इसकी साइड की चौड़ाई है वो भी ज़्यादा नहीं बढ़ेगी, सिर्फ 19-20 बढ़ेगी। वो अपनी शेप में इतने ठंडा होएगा, वापस आ जाएगी। तो उससे क्या होगा, मैंने वीडियो को थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड किया है दोस्तों। उससे क्या होगा, पेच अपना दोस्तों बॉडी से बाहर चला जाएगा, वहीं पे ऊपर की तरफ, और अपनी बॉडी को दोस्तों इस तरह से पेचकस से साइड से खोल लेंगे। देखिए एक साइड तो दोस्तों इसकी ओपन हो चुकी है, अब नीचे वाला पेच भी ऐसे खोलना होगा। मतलब जैसे आप आयरन रुका के रखोगे पेच पे तो पेच गर्म हो जाएगा, और प्लास्टिक की बॉडी होती है वो अपनी शेप छोड़ देगी। तो शेप छोड़ देगी जैसे ही वो अपना पेच ऊपर की तरफ चल जाएगा, नीचे का एरिया अलग हो जाएगा। तो उससे ज़्यादा नुकसान भी नहीं होगा, और दोस्तों पेच भी खुल जाएगा। भाई काटने से तो बेटर, वरना दोस्तों काटनी पड़ेगी ग्राइंडर से, तो वो तो अजीब लगेगा, कस्टमर खुश नहीं होगा, पैसे भी नहीं दे पाएगा अच्छे से, मतलब दुखी हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों टूटा भी नहीं है, और हमारा दोस्तों काम भी हो गया है। ठीक है ना, इस तरह से खोलना। देखिए दोस्तों हमारे नीचे का ये निकल चुका है एरिया। अब इसकी बेल्ट उतार लेंगे, बेल्ट उतर जाएगी आराम से, हाथ से उतार लोगे आप जब आप खोलोगे। इसे पुली को घुमा लेना, और बेल्ट को पकड़ के आराम से बेल्ट निकल जाएगी। या नीचे का एरिया आप खींचोगे हल्का सा तो बेल्ट उतर जाएगी मोटर पे से भी। देखिए बेल्ट उतर चुकी है, बेल्ट हमें देखने फ्रेश लग रही है, बेल्ट में कोई इश्यू नहीं है। देखिए हमने नीचे का एरिया अलग कर दिया है, देख सकते हो। तो दोस्तों मोटर भी साफ़ लग रही है, लेकिन जो दोस्तों यहाँ पे ये हमारे गियर बॉक्स पे जो पुली चढ़ी है, देखिए इसमें कितनी प्ले है। ये देखिए साइड में देखिए कितनी प्ले आ रही है फ्रेंड। देखिए ये देखिए इतनी प्ले नहीं होती है दोस्तों, ये देखिए बहुत ज़्यादा प्ले है इसके अंदर। देखिए तो दोस्तों इसमें काफ़ी ज़्यादा प्ले है, इसका रीज़न ये हो सकता है कि हमारा गियर बॉक्स ख़राब है। अब इसे पूरा सेटिस्फाई हम कैसे हो कि गियर बॉक्स ही ख़राब है, उसके लिए हमने बेल्ट चेक किया, बेल्ट ठीक है। मोटर को भी चेक करेंगे, इससे पहले इसे हम निकाल लेते हैं, क्योंकि दोस्तों जो गियर बॉक्स के ऊपर ये पुली लगी होती है ये साइड में चिक नहीं करती है। और भाई ऊपर नीचे तो हम मान सकते हैं 1-2% हो सकता है, लेकिन साइड में चिक नहीं करना चाहिए। मतलब इतनी जो प्ले है वो नहीं रहनी चाहिए बिल्कुल भी। उससे क्या होता है, जिस समय लोड पड़ेगा दोस्तों गरारी अपना थोड़ा सा स्पेस बना लेगी गरारी के बीच में। तो जब लोड पड़ेगा गरारी पे तो दोस्तों वो घिसड़ के चलने लगेगी। और जब दोस्तों पूरी अच्छी तरह से टकरा के नहीं चलेगी गरारी तो दोस्तों घिसेगी, प्रॉब्लम बनेगी। और घिसरेगी तो दोस्तों वाइब्रेशन करेगी मशीन, मतलब वही समस्या आएगी जो इसके अंदर है। ठीक है, तो दोस्तों हमें इससे क्या पता लगता है, जब इसमें दोस्तों प्ले बनी हुई है उस समय पे बेल्ट अपनी तरफ को खींचती है, एक बार एंटी क्लॉकवाइज एक बार क्लॉकवाइज। तो दोस्तों जो हमारी गरारी है वो दोस्तों स्पेस उसके अंदर बन चुका है, क्योंकि दोस्तों वो घिस चुकी हैं। अब वो तो दोस्तों रियल इसे खोलने के बाद पता लगेगा। अभी ये दोस्तों ऊपर से बाहर नहीं आ रहा है, लेकिन दोस्तों ऊपर से कोई चीज़ अड़ी होगी शायद, अभी देखेंगे। ये नहीं आ रहा है बाहर, इसमें कोई गंदगी भी काफ़ी सारी अड़ रही है। अभी इसके ऊपर एक चौखंटी प्लेट भी लगी होती है, उसको भी निकाल लेते हैं। वैसे वो एक जगह फिक्स रहती है, वो इसकी हटी हुई है। देखिए वो हट के दोस्तों घूम चुकी है हल्की सी। पहले इसके ऊपर की रबड़ हटा लेते हैं, आराम से हट जाती है वो। तो एक चौकोर दोस्तों एक प्लेट होती है दोस्तों छोटी सी, वो इस पर लगी होती है और इसे चौकोर ही फंसा होता है। तो हम इसको भी इसकी चौकोर में ला के इसको निकाल लेंगे, ऊपर को आराम से निकल जाएगा। क्योंकि दोस्तों मैं कैमरा भी पकड़ना होता है और साथ में दोस्तों वीडियो शूट करनी पड़ती है।
तो यहाँ पे दोस्तों क्या करूँगा मैं, इसे डिबली सी को चौकोर करके हमने निकाल दिया। अब दोस्तों हमारा देखिए अपने आप ही वो गियर बॉक्स नीचे गिर चुका है। तो दोस्तों देखिए अभी हमने गियर बॉक्स निकाल लिया, देखिए कितना ज़्यादा डस्ट जा चुका है इसके अंदर, इसकी सील भी कट चुकी है। जब इसमें दोस्तों यहाँ पे डस्ट जाकर सील कट जाती है, इससे क्या होता है, हमारी जो इसके अंदर दोस्तों गरारी होती है उसमें ग्रीस भरा होता है। ग्रीस की जगह वो ख़त्म होकर, ग्रीस तो भाई चले ख़त्म हो जाता है, मतलब घिस जाता है, उसका चूर्ण बन जाता है। और वो जब ख़त्म हो जाएगा दोस्तों इसमें क्या होता है, जब सील कट जाए पानी जाना शुरू हो जाता है। और जब दोस्तों लोहे के अंदर पानी जाएगा और वो रोज़ घिसट के चलेगा दोस्तों, घिस जाता है। और घिसेगा तो दोस्तों वही समस्या बनेगी ही। तो दोस्तों अब इसे एक बार हम पूरे गियर बॉक्स को ओपन करके देख लेते हैं कि वाकई में इसकी दोस्तों गरारी घिसी हुई है या किसी और चीज़ में समस्या है, ठीक है ना। क्योंकि एक बार खोल के संतुष्टि करनी जरूरी है, क्योंकि कस्टमर भी यहीं पे खड़ा हुआ है, वो हमारे पर मतलब बिल्कुल ऊपर ही खड़ा हुआ है, देख रहा है वो भी। कोई बात नहीं, देखने दो भाई, उसके पैसे जाते हैं, कस्टमर का काम भी होता है, तो देखने का बनता है बिल्कुल। ये देखिए गियर बॉक्स को खोल लें। ये देखिए दोस्तों जैसे मैंने गियर बॉक्स खोला, इसके अंदर से पानी निकला, तेल की जगह मतलब तेल बन रहा है जैसे, ऐसा लग रहा है। देखिए ऊपर की जो गरारी है दोस्तों देखिए बिल्कुल घिस चुकी है, ये देख सकते हो। नीचे की गरारी ठीक है, और ये जो ऊपर की गरारी है दोस्तों घिस चुकी है। अंदर का भी ऐसे ही मामला हो रहा है, देखिए अंदर इसमें पानी गया हुआ है सील के सहारे से। तो दोस्तों इसका हमारा गियर बॉक्स ख़राब है। तो ये गियर बॉक्स नज़दीकी आप दोस्तों इलेक्ट्रिक शॉप से जाके, मतलब जहाँ पे आपको मशीन का मटेरियल मिलता है वहाँ से जाके ख़रीद सकते हो। ये गरारी घिस चुकी है, ये आपको आसानी से दोस्तों, मैं प्राइस नहीं बताऊंगा दोस्तों क्योंकि थोड़ी सी समस्या हो जाएगी। तो दोस्तों ये आसानी से मिल जाएगा, इसी को गियर बॉक्स को ले जाके आप इसमें गियर बॉक्स डाल दीजिए, 101% सॉल्यूशन हो जाएगा। अगर इसकी पूरी वीडियो चाहिए आपको तो AK इलेक्ट्रॉनिक्स मेरे भाई का चैनल है, उस पर आपको वीडियो मिल जाएगी, क्योंकि इस पर मैंने पूरी ऑलरेडी वीडियो बना रखी है। लेकिन हमें फॉल्ट देखना था, ये दोस्तों गियर बॉक्स का फॉल्ट निकला। और देखिए बेल्ट बिल्कुल सेफ़ है, और बेल्ट की बात किया जाए तो पुली की दोस्तों पुली भी सेफ़ है, और बेल्ट भी ठीक है। तो दोस्तों हमारा इसी का ही फॉल्ट था, क्योंकि किसकी गरारी घिस चुकी है, उसकी वजह से ऐसी समस्या आई। तो आई होप आपको दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ ये वीडियो को लाइक करना, और जो बंदे चैनल पर नए हो प्लीज़ दोस्तों यार हाथ जोड़ के निवेदन है आपसे, जो नए हैं सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि इंडियन चैनल है, पूरे अच्छे तरीके से सिखाया जाता है, बिल्कुल फ्री में, आपसे कोई पैसा चार्ज नहीं लिया जाता है। आज के लिए इतना ही, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, आप अच्छे रहें।